समझी ना भोली मैनू सब पता है किथे किथे हो जांदे हो गैप वे आए मेरे पीछे जिन्ने। वेलकम बैक गाइस। तो दोस्तों आपका भाई आज एक बहुत ही दासो वीडियो का ट्यूटोरियल लेकर आया है। तो आप दोस्तों देख सकते हैं स्क्रीन पर डबल एक्सप्रेशन वीडियो है। इसमें आप दो टाइप से वीडियो बना सकते हो। जैसे आप इसमें वीडियो डाल सकते हो, डबल एक्सप्रेशन उस वीडियो में दिखा सकते हो, और वीडियो के पीछे अगर आप अपनी फोटो में डबल एक्सप्रेशन दिखाना चाहते हो उस टाइप से भी बना सकते हो। तो दोस्तों वीडियो स्किप मत करना। आपको पता आपका भाई टाइम तो यहाँ पर लेता बिल्कुल भी नहीं है। तो दोस्तों सिर्फ काम की बात, नो बकवास, करते हैं इस वीडियो के साथ कुछ खास एंड एडिटिंग स्टार्ट। बस दोस्तों आपके सपोर्ट की जरूरत है। भाई के चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। करिए काइन मास्टर ओपन और करते हैं एडिटिंग। तो दोस्तों आप देख सकते हो मैंने अपना काइन मास्टर यहाँ पर ओपन कर लिया है। तो आपको सबसे पहले प्लस के आइकन पर टैप कर देना और आपको यहाँ पर 16 और 9 वाला रेशियो सिलेक्ट कर लेना है। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको वीडियो का बताता हूँ कैसे बनाते हैं। तो अपना एक वीडियो अच्छा सा यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं एक बार यहाँ पर वीडियो सेलेक्ट करने के लिए आपको क्या करना है दोस्तों, मीडिया में जाना है और अपनी गैलरी से वो वाला वीडियो आप देख सकते हो। मैंने ये वाला वीडियो यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया है। तो ये सिंगल वीडियो है। तो सबसे पहले आपको दोस्तों इसमें भी आप थोड़ी बहुत क्वालिटी या कुछ भी और कर सकते हो। तो सबसे पहले इस वीडियो को अगर जो आपको यहाँ पर जूम करना है तो क्या करना है, सबसे पहले इस टैप पर करना है और आपको यहाँ पर इक्वल कर देना है और थोड़ा सा यहाँ पर जूम करके यहाँ पर शेड कर लेना है और ओके कर देना है। आप दूसरा कोई और वीडियो भी यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो। मेरे पास यहाँ पर फिलहाल ये एक वीडियो में इसी में बता देता हूँ कि कैसे डबल एक्सप्रेशन वीडियो बनाते हैं। तो इसको दोबारा ऐड करने के लिए गाइस आपको पहले लेयर पर टैप करना होगा, मीडिया पर टैप करना होगा और अपनी गैलरी से ये वीडियो और सिलेक्ट करना होगा। तो इसका रोटेशन मैं थोड़ा सा यहाँ से चेंज कर लेता हूँ। इस साइड है, इस साइड कर लेता हूँ। तो इस पर टैप करके आपको यहाँ से कुछ इस तरह से रोटेशन चेंज कर लेना है और इस पर एक बार टैप करना है और आपको नीचे स्क्रॉल करना है और आपको दोस्तों ये एडजस्टमेंट वाला ऑप्शन दिख रहा है, इस पर टैप कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको नीचे फुली स्क्रॉल कर देना है और दोस्तों आपको ये हुई वाला ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पर आहिस्ते से स्क्रॉल करना है। आप देख सकते हो यहाँ पर नीला सा आ गया है। तो आप यहाँ से एक कलर भी एडजस्ट कर सकते हो। तो इसका कलर अलग दिखेगा, उस वीडियो का अलग दिखेगा। तो मेरे पास ये दोनों एक जैसे वीडियो आपको अलग अलग यहाँ पर सेट कर लेने हैं। तो अब दोस्तों एक बार राइट पर टिक कर देना है और इस वीडियो पर टैप करना है। इसका भी आप थोड़ा सा कलर चेंज कर सकते हो। नीचे स्क्रॉल करके एडजस्टमेंट में जाके फिर से नीचे स्क्रॉल करके आप पर हुई में जाके आप यहाँ से कलर चेंज कर सकते हो। तो थोड़ा सा यहाँ पर देख सकते हो ग्रीन आ गए। तो मैं इसको रख लेता हूँ और ओके कर देता हूँ। इस लेयर वाले वीडियो को टैप करता हूँ, इसको यहाँ से थोड़ा सा यहाँ पर जूम कर लेता हूँ अपने स्क्रीन के हिसाब से। अब दोस्तों आपको नीचे स्क्रॉल कर लेना है और आपको ये ब्लेंडिंग वाला ऑप्शन दिख रहा है, इस पर टैप कर देना है और आपको नीचे यहाँ पर स्क्रीन दिख रहा है, यहाँ पर टिक कर देना है। कुछ इस तरह से आप देख सकते हो। इस वीडियो का थोड़ा सा कलर यहाँ पर अलग अलग है तो ओके कर देना है। तो दोस्तों आप देख सकते हो कितने आसान स्टेप से ये वीडियो बनता है। अगर दोस्तों आपके पास दो वीडियो हो गए यहाँ पर तो आपका वीडियो यहाँ पर बहुत ही शानदार बनने वाला है। तो मैं आपको ये वाला एक बार चला के दिखा देता हूँ। आप देख सकते हो यहाँ पर ये थोड़ा फीका दिख रहा है, ये थोड़ा गहरा दिख रहा है। इस हिसाब से आप देख सकते हो ये वीडियो बना सकते हो। आपका वीडियो बहुत ही शानदार बनने वाला है। दो वीडियो होंगे तो वीडियो का क्या कहना। अब मैं आपको दोस्तों बताता हूँ उस फोटो का ट्यूटोरियल। तो क्या करना है दोस्तों, आपको एक बार यहाँ पर आगे इस वीडियो को छोड़ देना है और आपको यहाँ पर मीडिया पर टैप करना है। यहाँ पर बैकग्राउंड में जाना है और एक ब्लैक कलर का बैकग्राउंड सेलेक्ट कर लेना है। इसकी ड्यूरेशन थोड़ी सी बढ़ा लेनी है। और दोस्तों अब आपको यहाँ पर क्या करना है, एक बार राइट पर टिक करके यहाँ पर लेयर पर सेलेक्ट करना है, मीडिया पर जाना है और दोस्तों आपको एक बार यहाँ पर कोई बैकग्राउंड का अच्छा सा आपको वीडियो लगे जो स्काई वाला हो, कुछ और हो, मैं आपको दिखाता हूँ उस टाइप के वीडियो आपके पास है तो आपको उस तरह के एक वीडियो यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। तो आप देख सकते हो मैं एक बार ये वाला वीडियो यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसकी ड्यूरेशन कुछ इस तरह से मैं यहाँ पर बढ़ा लेता हूँ और ओके कर देता हूँ। अब ये दोस्तों वीडियो अगर आपके पास इस तरह के वीडियो आपके पास नहीं है तो आप डाउनलोड भी कर सकते हो। मैं यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। अब दोस्तों आपको यहाँ पर एक फ़ोटो सेलेक्ट करनी है। आप अपने हिसाब से कोई अच्छी से एक फ़ोटो सेलेक्ट कर सकते हो। और दोस्तों मैं आपको यहाँ पर बता दूँ कि ये बैकग्राउंड का वीडियो जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो इतना बड़ा एक है। तो आपको यहाँ पर कोई ज़रूरी नहीं है कि एक ही लगाओ, यहाँ पर 2 3 4 जितने आप चाहो उतने लगा सकते हो और फोटो भी अपने चाहो जितनी लगा सकते हो। मैं आपको एक ही वीडियो एक ही फ़ोटो पर बता रहा हूँ, आप अपने हिसाब से कर सकते हो। जो आपको अच्छा लगे वो कर सकते हो ताकि आपका वीडियो वायरल हो। तो अब आपको यहाँ पर फोटो सेलेक्ट करनी है। तो आपको लेयर पर टैप करना है, मीडिया पर टैप करना है और अपनी गैलरी से वो वाली फ़ोटो भी यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो मैं एक बार यहाँ पर ये वाली फ़ोटो यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ और इसकी ड्यूरेशन भी बढ़ा लेता हूँ। आप अपनी यहाँ पर जितने चाहो उतनी फ़ोटो लगा सकते हो। अब दोस्तों इस तीर पर टैप करके कुछ इस तरह से आपको जूम करना है
और अपनी स्क्रीन के हिसाब से यहाँ पर सेट कर लेना कुछ इस तरह से आप देख सकते हो और ओके कर देना है। अब दोस्तों आपको यहाँ पर अपनी वाली इमेज पर टैप करना है, फिर से नीचे स्क्रॉल कर लेना है और आपको ये ब्लेंडिंग वाला ऑप्शन दिख रहा है, इस पर टैप करना है। यहाँ पर स्क्रीन पर टैप कर देना है और आप यहाँ पर कम से और ज़्यादा भी रख सकते हो अपने हिसाब से और ओके कर देना है। अब आप दोस्तों ये भी देख सकते हो फ़ोटो भी हमारी कितनी शानदार बनी है, इस तरह से फ़ोटो बनेगी आपकी। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो दोस्तों मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।